बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुस्खा बराए बलगमी खांसी, फड़कड़ी, काकड़ा सिंगी, हलीला स्या, लौंग बराबर वजन, तमाम अद्वियात तरकीब तैयारी सबको बारीक सफ़ूफ बनाकर मिकदार खुराक 2 से 4 ग्राम दिन में 4 बार हमरा पानी। फ़वाइद: नज़ला ज़ुकाम, बलगमी खांसी, दस्त व कैं के लिए मुफीद है। नज़ला ज़ुकाम से होने वाले बुखार के लिए भी मुफीद है।